हेलो फ्रेंड्स। गवर्नमेंट जॉब रिक्वायरमेंट यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। और आज के इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का जो एग्जाम है 22 फरवरी से 11 मार्च तक चल रहा है, इसके बारे में यानी सीआरपीएफ ने फाइनल तरीके से टाइपिंग टेस्ट को लेकर शेड्यूल जारी कर दिया है, जो आज के इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे। अलग अलग यूट्यूबर कट ऑफ बता रहे हैं, कट ऑफ वो बता रहे हैं, यानी कि स्किल टेस्ट के लिए 40 मार्क्स बन रहे हैं वो पास होंगे, और अगर अन्य कैटेगरी से तो 35% मार्क्स वाले पास होंगे। तो ये जो स्टूडेंट पास हो रहे हैं ये यानी टाइपिंग टेस्ट यानी फिजिकल टेस्ट और डीवी तक ही सीमित है, इनका फाइनल सिलेक्शन नहीं होगा। अगर आपको फाइनल सिलेक्शन लेना है तो टाइपिंग में भी अच्छी स्पीड होना जरूरी है इसके साथ। और आज के इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे फाइनल कट ऑफ क्या रहेगी, कट ऑफ में यानी टाइपिंग टेस्ट का क्या रोल रहेगा, कितना मार्क्स अगर आप टाइपिंग टेस्ट में लेके आते हो तो यानी फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। तो आज के इस वीडियो के माध्यम से हम कंप्लीट तरीके से चर्चा करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल भर्ती टाइपिंग शेड्यूल जारी कर दिया गया है सीआरपीएफ के द्वारा, जो ये आपको अलग अलग बता रहे हैं। यानी 70 कट ऑफ रहेगी, 65 कट ऑफ रहेगी। भाई ये पेपर की कट ऑफ बता रहे हैं, यानी ये टाइपिंग टेस्ट वाला मार्क्स कौन ऐड करेगा। यानी आपकी जो कट ऑफ है 125 मार्क्स में से कट ऑफ निर्धारित की जाएगी। और यानी टाइपिंग में अगर अच्छी स्पीड है, यानी इंग्लिश में आपकी 50 अबव स्पीड है तो 25 मार्क्स मिलेंगे। और हिंदी में अगर आपकी 45 से ज़्यादा स्पीड है तो आपको यानी 25 मार्क्स मिलेंगे। और जितने आप टेस्ट में लेके आते हो उसमें ऐड होके यानी आपकी कट ऑफ बनेगी। जो आपको ये यूट्यूबर बता रहे हैं यूआर और ओबीसी की 40 मार्क्स 35 मार्क्स, भाई ये कट ऑफ है, यानी स्किल टेस्ट, ट्रेड टेस्ट यानी टाइपिंग टेस्ट कह सकते हैं, इस तक ये ही करने तक सीमित है। और यानी फिजिकल और डीवी हो जाएगा आगे का। और जो प्रोसेस है यानी फाइनल कट ऑफ का, वो यानी वो बंदे यानी फाइनल कट ऑफ में नहीं शामिल हो पाएंगे, क्योंकि मार्क्स कम होने की वजह से। यानी अगर आप यानी कि बात करें तो यानी 25 मार्क्स 20 मार्क्स टाइपिंग में लेके आते हो और यानी कि पेपर में यानी आप 70 मार्क्स लेके आते हो, तो टोटल आपके जो मार्क्स है वो 90 मार्क्स हो जाएंगे, यानी 125 में से। तो ये मार्क्स है जो फाइनल कट ऑफ को निर्धारित करेगा आपका। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम टाइपिंग टेस्ट को लेकर बात करेंगे। टाइपिंग टेस्ट किस प्रकार से होने वाला है, यानी आप कितने की स्पीड होना जरूरी है कि आपको अच्छे मार्क्स मिले। तो चलिए फ्रेंड्स बात करते हैं, यानी टाइपिंग टेस्ट मार्क्स के बारे में बात करें तो 25 मार्क्स का आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। वो स्पीड को कैलकुलेट करेगा और एक्यूरेसी को कैलकुलेट करेगा। और टाइपिंग टेस्ट मिनट यानी आपको 10 मिनट मिलने वाली है, यानी चाहे हिंदी में करो या चाहे इंग्लिश में कंफर्टेबल हो, यानी दोनों में से एक में टाइपिंग करते हो तो यानी हिंदी से आप करते हो तो 25 वर्ड पर मिनट की स्पीड होना जरूरी है और 30 वर्ड पर मिनट की स्पीड होना जरूरी है। ये जो स्पीड है वो एकदम 100% एक्यूरेसी है, तो यानी आप क्वालिफाई कर पाओगे, यानी आपको मार्क्स नहीं मिलेगा इसमें। तो मार्क्स लेना है तो ये डिटेल भी देखना जरूरी है। भाई ये वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करना, क्योंकि बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है ये वीडियो। जिसका एग्जाम हो गया और जिसका अभी तक एग्जाम नहीं हुआ है उसको प्रिपरेशन करने की बहुत सख्त जरूरी है। यानी करंट अफेयर है वो ज्यादा से ज्यादा देखना है, क्योंकि पेपर का लेवल है बहुत ही हार्ड लेवल आ रहा है। और यानी टीसीएस द्वारा ये एग्जाम कंडक्ट करवाई जा रही है, सीआरपीएफ और टीसीएस द्वारा ये एमओयू पर हुआ है इनके मध्य। तो यानी बात करें नॉर्मलाइजेशन भी बहुत ही अच्छा खासा होगा, यानी पेपर का जितना लेवल हार्ड होगा उतना ही नॉर्मलाइजेशन होगा। तो चलिए फ्रेंड्स बात करते हैं, यानी 5 स्ट्रोक मिलकर एक शब्द का निर्माण करते हैं। थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ, बाद में हम बात करेंगे यानी आपकी एक्यूरेसी कितनी है तो उसमें कितने मार्क्स काटे जाएंगे। तो यानी आपकी इंग्लिश के बारे में हम बात करेंगे सबसे पहले, बाद में हम बात करेंगे हिंदी के बारे में, और बाद में हम बात करेंगे फाइनल कट ऑफ क्या रहने वाली है। भाई जो ये वीडियो बनाया है इसमें आप भी टाइम दीजिए, मैंने भी खूब मेहनत की है इस वीडियो पर। तो यानी 30 वर्ड से कम स्पीड है, यानी यहाँ लिखा है बिलो, तो यहाँ से 30 वर्ड से कम है तो आप डिसक्वालीफाई हो जाओगे। स्पीड 30 वर्ड से कम है तो यानी आप क्वालिफाई हो जाओगे। अगर आपकी 30 वर्ड पर मिनट की स्पीड से स्पीड है तो यानी आपको 10 मार्क्स मिलेंगे। अगर आपकी 31 से 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड है तो आपको 12 मार्क्स मिलेंगे। और अगर आपकी यानी 36 से 40 वर्ड के मध्य स्पीड है तो यानी आपको 15 मार्क्स मिलेंगे। अगर आपकी 41 से 45 के मध्य तो 18 मार्क्स मिलेंगे। अगर आपकी 46 टू 45 स्पीड है तो 21 मार्क्स मिलेंगे। और आपकी 50 वर्ड पर मिनट की स्पीड है
तो यानी आपको 25 मार्क्स मिलेंगे। यानी कह सकते हैं आप 10 मिनट में अगर एक्यूरेसी के साथ 500 वर्ड को टाइप कर देते हो तो यानी आपको कह सकते हैं यहाँ पर 25 मार्क्स मिलेंगे पूरे में से पूरे। अगर आप पेपर में यानी 70 मार्क्स लेके आते हो तो यानी आपके जो ये मार्क्स है 95 मार्क्स हो जाएगा और यानी आपको फाइनल सिलेक्शन के लिए कोई ही नहीं रोक पाएगा। और फिजिकल में हाइट वेट चेस्ट होता है और कुछ ही नहीं होता है। तो यहाँ पर हिंदी टाइपिंग के बारे में बात कर लेंगे, वही शेड्यूल है। हिंदी की 5 वर्ड पर मिनट की स्पीड कम है थोड़ी सी। और हम लास्ट में फाइनल कट ऑफ पर भी चर्चा करेंगे। फाइनल कट ऑफ किस प्रकार बढ़ेगी आपकी, यानी आपकी जो स्पीड है यानी 25 वर्ड से कम है तो आप डिसक्वालीफाई हो इस वैकेंसी में। और नोटिफिकेशन में लिख रहा है 25 वर्ड पर मिनट की स्पीड, वो 25 वर्ड पर मिनट की स्पीड है वो एक्यूरेसी के साथ होना जरूरी है। और यानी 25 वर्ड पर मिनट है तो आपको 10 मार्क्स मिलेंगे। और यानी आपकी 26 से 30 वर्ड पर मिनट की स्पीड है तो यानी 12 मार्क्स मिलेंगे। और अगर आपकी 31 टू 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड है तो यानी कि इसमें आपको 15 मार्क्स मिलेंगे। अगर आपकी 36 वर्ड टू 40 वर्ड पर मिनट की स्पीड है तो 18 मार्क्स मिलेंगे। अगर 41 से 45 वर्ड पर मिनट है तो 21 मार्क्स मिलेंगे। और यानी 45 वर्ड पर मिनट की स्पीड है तो आपको 25 मार्क्स मिलेंगे। जो आप ये नोटिफिकेशन ये बोर्ड पर लिखा हुआ देख रहे हो, इसका आप यानी स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो अच्छी तरीके से। अब आपकी फाइनल कट ऑफ के बारे में बात करें तो यानी यूआर कैटेगरी से जो स्टूडेंट बिलोंग करता है यानी नॉर्मलाइजेशन एड होने के बाद जिस स्टूडेंट के 40 मार्क्स हैं यानी उसको पास कर दिया जाएगा टाइपिंग टेस्ट स्किल टेस्ट के लिए। और उसका स्किल टेस्ट होने के पास करने के बाद में उससे यानी फिजिकल भी होगा और डीवी भी होगा और मेडिकल भी होगा। और यानी अगर उसके मार्क्स कम है तो वो फाइनल कट ऑफ पार नहीं कर पाएगा। तो यानी जो ये मार्क्स दिख रहे हैं इनका यानी टाइपिंग टेस्ट होगा, इतने मार्क्स बन रहे हैं तो इनका टाइपिंग टेस्ट होगा। ये टाइपिंग टेस्ट के लिए मिनिमम कट ऑफ है यानी इतने मार्क्स लेके आना ही जरूरी है तभी आप टाइपिंग टेस्ट होगा। तो अगर हम फाइनल कट ऑफ के बारे में बात करें तो फाइनल कट ऑफ क्या रहेगी, तो फाइनल कट ऑफ है जो आपकी यूआर कैटेगरी है, यहां पर लिख देता हूं यूआर कैटेगरी है। तो अगर जिसके 66 यानी नॉर्मलाइजेशन एड होने के बाद में मार्क्स बन रहे हैं तो वो सेफ है। ओबीसी ईडब्ल्यूएस जो कैंडिडेट है उनके यानी ये मार्क्स है 62-63 बन रहे हैं वो सेफ है। और SC ST में बात करें तो यानी इन स्टूडेंट के 58 मार्क्स के अप्रोक्स बन रहे हैं वो सेफ है। यानी ये जो स्टूडेंट है इनके यानी 55 मार्क्स बन रहे, 3 नॉर्मलाइजेशन एड हो गया तो यानी 58 मार्क्स बन रहे तो सेफ है। यानी ये नॉर्मलाइजेशन होने के बाद में वो स्टूडेंट है, अगर ये स्टूडेंट इतना मार्क्स लेके आते हैं और यानी इनकी टाइपिंग की स्पीड के बारे में बात करें तो यानी 36 से 40 वर्ड के मध्य है यानी 18 मार्क्स लेके आते हैं तब सेफ है। यानी 18 यानी 90 कट ऑफ जाएगी यानी 125 में से ये कट ऑफ रहेगी भाई। और जो आपको ये भ्रमित कर रहे हैं चंगरू बना रहे हैं इसमें कुछ ही नहीं रखा, ये जो कट ऑफ बताई है यानी ये कट ऑफ ही रहेगी। यानी आप टाइपिंग की स्पीड है वो इस जिस प्रकार है उतने मार्क्स ऐड कर देना। जिनकी अच्छी टाइपिंग स्पीड है वो ही यानी सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल में फाइनल सिलेक्शन ले पाएंगे। क्योंकि मेरा तो अनुभव है, मैं भी दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का एग्जाम है, मेरा भी क्वालिफाई है यानी उसमें मेरे भी 76 मार्क्स बन रहे हैं। मैं भी टाइपिंग की स्पीड कर रहा हूँ। यानी एक टाइपिंग टेस्ट क्या है, इसको एक गेम की तरह समझिए। यानी इसमें रुचि लीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, यानी प्रैक्टिस कीजिए कम से कम 1-1.5 घंटा 2 घंटा सुबह और 2-3 घंटा शाम को प्रैक्टिस कीजिए कम से कम 5-5 वर्ड जो इंग्लिश की बुक आती है वो यानी टाइपिंग करना पूरा सीख जाइए। तब आपकी स्पीड यानी आपकी ऑटोमेटिक स्पीड इंक्रीज होने लगेगी। और यानी स्पीड कितनी भी हो एक्यूरेसी के साथ होना जरूरी है। तो चलिए फ्रेंड्स, मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी सेंड करें। और जो फीमेल्स की कट ऑफ है इसमें से जो 5 से 7 मार्क्स कम कर लेना, इतने ये जो मार्क्स बताए हैं इससे नीचे रहेगी। और फीमेल्स के लिए ये टाइपिंग का क्राइटेरिया है, ये फॉलो करना जरूरी है। तो चलिए फ्रेंड्स, धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।